अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाँ पर मैं आज आपके सामने एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। तो जहाँ पे बात करें विंटर सीज़न की, तो विंटर सीज़न के आते साथ ही नज़ला ज़ुकाम खांसी जो है वो भी साथ ही हमलावर हो जाती है। तो इसके लिए हम बाज़ार से मुख्तलिफ़ किस्म की सिरप टैबलेट लाते हैं, लेकिन क्या है कि उनके इस्तेमाल से भी कोई खास फ़र्क नहीं पड़ता। तो मैं यहाँ पे आपके लिए बड़ी आसान सी होम रेमेडी लेकर आई हूँ कि इसके इस्तेमाल से आप अपनी खांसी को जो है वो दूर भगा लेंगे। तो खांसी जो है उसके लिए ख़त्म करने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें चीनी चाहिए, शुगर चाहिए। 1 कप शुगर लें और उसको आधा कप पानी के अंदर मिक्स कर लें। और साथ ही हमें अदरक जो है 1 चम्मच अदरक का पेस्ट चाहिए। कोशिश करें कि 1 चम्मच जो है अदरक का पेस्ट जो आपने बनाया है उसका जूस सा निकालें। तो 1 चम्मच अदरक का जूस ले लें, वो भी इसके अंदर डालें। और साथ जो है 4 से 5 लौंग जो हैं उनको पीस के उनका पाउडर सा भी इसके अंदर शामिल कर लें। अब इसको हल्की आंच पर तकरीबन 10 मिनट तक पकाएं। 10 मिनट के बाद इसको ठंडा होने दें और चूल्हे से उतार लें। चूल्हे से उतारने के बाद चाहें तो आप इसको टैबलेट की शक्ल में, यानी आप अपनी प्लेट में या किसी भी चीज़ के ऊपर जो है वो पेपर रखें और पेपर के बाद उसके ऊपर एक एक ड्रॉप वक्फे से यानी गैप छोड़ के रख दें। और इसके ऊपर शुगर जो है शुगर पाउडर उसको इसके ऊपर छिड़क दें और तकरीबन 5 से 7 मिनट लगेंगे और इसमें ये जो है ये टैबलेट जो है वो रेडी हो जाएगी। यानी ये चूँकि शुगर जो है वो इसको जमा देगा और ये टैबलेट की शक्ल बन जाएगा। तो आप इसको उठाएं और किसी भी खाली जार के अंदर इन टैबलेट को सेव कर लें। जहां आपको, आपके बच्चों को या आपके बड़ों में से किसी को अगर खांसी की प्रॉब्लम होती है तो आप मेरी इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपनी खांसी को दूर भगाएं। मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।